نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو جیسا کہ آپ سب کو یہ پتہ ہے معلوم ہے کہ اسلامی احکام سے متعلق اور فقہ الحج سے متعلق ہماری یہ دروس جو چل رہے ہیں اور اسی کے ضمن میں قربانی کے احکام اور مسائل یہ بھی آپ کے سامنے یہ مسائل بھی شروع کیے گئے جیسا کہ ہمارے بعض احباب نے درخواست کی تھی قربانی کے مسائل میں ہماری بات پچھلے ہفتے یہاں تک پہنچی تھی کہ میت کی طرف سے کوئی شخص جو فوت ہو چکا ہے دنیا سے رخصت ہو چکا ہے اس کی طرف سے قربانی کرنا جائز ہے یا نہیں ہے اس کے بارے میں بات شروع کی گئی تھی اور یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ ایک رائے اہل علم کی اس سلسلے میں یہ ہے بلکہ میں اگر یہ کہوں کہ میجارٹی آف اسکالرس اس بات کی طرف گئے ہیں کہ میت کی طرف سے قربانی کرنا جائز نہیں ہے اور ہم ان کا نام نہیں لیتے لیکن اگر یہ کہیں کہ میجارٹی جو ہے اہل علم کی ایسی رہی ہے تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہوگی ہاں فقہی جو اقوال پائے جاتے ہیں جو فقہی مذاہب پائے جاتے ہیں تو فقہی مذاہب کے ماننے والوں کی بات اگر کہی جائے تو فقہ حنفی کے لحاظ سے بھی یہ چیز جائز ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کی جائے اور حنبلی فقہ میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے کہ بہت سارے حنبلی علماء نے بھی اس کو جائز قرار دیا ہے لیکن عام طریقے سے اہل حدیث علماء اس کو مستقل میت کی طرف سے قربانی کرنے کو صحیح نہیں سمجھتے رہے ہیں اگر کہیں عمل رہا ہے علماء اہل حدیث کا تو یہ اس وجہ سے رہا ہے کہ بعض اہل علم ہمارے اس ملک ہندوستان میں اس بات کے قائل رہے ہیں کہ جو حدیث کتب ستہ میں سے کسی کتاب میں موجود ہو تو اس پر وہ عمل کرتے رہے ہیں تو یہ حدیث جو بہت مشہور حدیث ہے اس مسئلے کو لے کر کے جس میں علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں یہ بات ہے کہ ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی کہ وہ ان کی طرف سے قربانی کرتے رہیں گے یعنی ان کے مرنے کے بعد بھی قربانی کرتے رہیں گے اور جو روایت ضعیف ہے بلکہ درجہ ضعیف ہے یعنی بہت ضعیف روایت ہے اور قابل عمل نہیں ہے لیکن بہرحال جو کتب ستہ ہے جسے ہم ہندوستان میں صحائے ستہ بھی کہتے رہے ہیں یعنی یہاں ہمارے اہل علم اس کو صحا ستہ بھی کہتے رہے ہیں تو اس لحاظ سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کتابوں میں اگر کوئی حدیث ہے تو وہ قابل عمل بھی ہے اور اسی حدیث کو بنیاد بنا کر کے عمل بھی کرتے رہے ہیں تو بعض لوگوں کے یہاں یہ عمل پایا گیا ہے ہمیں اس کا انکار بھی نہیں ہے لیکن جیسا میں نے آپ سے کہا جو عام ضابطہ ہے شریعت کا اس ضابطے کی روشنی میں
जैसा अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि वलैस लिल इंसान इल्ला मा सआ, के इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो खुद कोशिश करता है, जिस पर वो खुद अमल करता है, और मरने के बाद इंसान की जैसे ही सांस के साथ उसका सिलसिला टूट जाता है और उसकी सांस की डोरी टूट जाती है, दुनिया से रुखसत हो जाता है, वैसे ही उसके अमल का सिलसिला भी मुनक़ते हो जाता है, डिसकंटिन्यू हो जाता है। अब यहाँ से अमल उसका नहीं रहता। सिर्फ तीन सोर्सेज हैं जिनके जरिए से अमल के सिलसिले को बाकी रहने की बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है, और ये चूंकि उसमें दाखिल नहीं है इसीलिए इसको उसमें माना नहीं जाता है। वो तीन सोर्सेस क्या हैं, वो कभी दूसरे किसी मौके पर जब बात आएगी मैत के ताल्लुक से, मैत को फायदा पहुंचाने के ताल्लुक से मसाइल में जब इसका जिक्र आएगा तो इंशाअल्लाह वो तफसील भी आपके सामने आएगी। वो हदीस वक्फ से भी ताल्लुक रखती है, तो जब वक्फ के मसाइल आपके सामने जिक्र होंगे इंशाअल्लाह वो भी वक्त आएगा, तब जो है मजीद उस हदीस की वजाहत भी आपके सामने आएगी। फिलहाल मैयत की तरफ से कुर्बानी का मसला है, तो जो लोग भी इसके जवाज के कायल हैं उनके दलायल क्या हैं, वो कौन से प्रूफ पेश करते हैं इसके जायज होने के लिए, हम चाहते हैं कि उसका जायजा ले। कौन इस बात का कायल है, कितने लोग कायल हैं, ये किस किस का ओपिनियन रहा है, ये हमारे लिए ज्यादा अहमियत चीज, ये चीज हमारे लिए ज्यादा अहमियत नहीं रखती है, चाहे तादाद कितनी ही ज्यादा क्यों ना हो, क्योंकि कभी भी हक का फैसला तादाद की बुनियाद पर नहीं होता है, हमेशा हक का फैसला दलायल की बुनियाद पर होता है, उन प्रूफ की बुनियाद पर होता है जो प्रूफ किसी चीज के जायज होने या हराम होने के लिए पेश किए जाते हैं, जो दलायल पेश किए जाते हैं उसी की रोशनी में इसका फैसला होता है। इसलिए हम आपके सामने इस मसले के खास तरीके से दलायल पेश करना चाहें। इस सिलसिले की जो पहली बहुत मशहूर हदीस है जो अभी हमने जिक्र किया, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु वाली हदीस, वही एक हदीस है जो इस मसले की बहुत ही सरीह दलील है, यानी बिल्कुल क्लियर दलील है, जो जिससे दलील लेना, जिससे इस्तिदलाल करना बहुत ही क्लियर है, बहुत ही वाज़ह है, उस इसमें कोई शुबहा नहीं, लेकिन ये दलील सही नहीं है। चूंकि हदीस ज़ईफ है और बहुत ज्यादा ज़ईफ है, ऐसी हदीस है जिस पर अमल किया ही नहीं जा सकता, और दूसरी बहुत सारी रिवायात है जो ये बताती हैं कि अली रदी अल्लाह तआला अन्हो को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई खास वसीयत की हो, ऐसा कुछ नहीं है। शियों की तरफ से ये चीजें जो है बहुत उठाई गई और ये जिक्र किए गए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रदी अल्लाह तआला अन्हो को वसीयत की थी, उनको जो है कुछ खास मसाइल बताए थे और कुछ खास मसाइल का जिक्र उनसे किया था, और ये शिया हजरात जो है अली रदी अल्लाह तआला अन्हो को वसी मानते हैं, लेकिन ये चीज सही नहीं है, साबित नहीं है। अली रदी अल्लाह तआला अन्हो के दौरे खिलाफत ही में, या कहिए कि उनकी जिंदगी में ही, ये ज्यादा बेहतर ताबीर होगी कि उनकी जिंदगी में ही, बाज लोग ये कहना शुरू कर दिए थे, उनसे पूछते थे बाकायदा, चूंकि शियाने अली का एक तबका ऐसा उस जमाने में भी जाहिर होना शुरू हो गया था, उनकी जिंदगी ही की बात थी जो उनके मकाम और मर्तबे को बहुत ज्यादा बढ़ा करके पेश करना चाहता था, तो ऐसी बातें भी मशहूर कर दी गई थी कि अली रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास कुछ खास चीजें हैं, कुछ खास वसीयतें हैं जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कर रखी थी, तो ये चीजें जो जिक्र की गई हैं वो कोई भी साबित चीज नहीं है। खुद अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से एक मतलब पूछने वाले ने ये पूछा कि आप बताइए कि क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको कुछ खास वसीयत की थी, कुछ खास नसीहत की थी, और जो है वो दूसरों को जो है वो वसीयत नहीं की थी आपने, आपको कुछ खास जो है अहकाम, कुछ खास मसाइल, कुछ खास बातें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके लिए जिक्र फरमाई थी, तो उन्होंने साफ साफ कहा कि नहीं, मेरे पास तो कुछ नहीं है,
मेरे पास तो हदीसों का लिखा हुआ ये सहीफा है। उनके पास एक सहीफा था जिसमें उन्होंने हदीसें लिखी हुई थी। उन्होंने वो सहीफा दिखाया और कहा कि ये सहीफा है जो मैंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में से लिख रखा था, वो मेरे पास ये है। और मेरे पास वो समझ है जो अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे दे रखी है, जो समझ, जो किताब व सुन्नत की समझ, जो अल्लाह ताला की किताब को समझने की सलाहियत और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात को जानने की सलाहियत, मसाइल को जानने की सलाहियत, जो सलाहियत मुझे अल्लाह तबारक व ताला ने दी है वो सलाहियत है मेरे पास, और ये सहीफे में जो है वो मेरे पास है। लेकिन अलग से मुझे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ वसीयत की हो, कुछ नसीहत की हो, जो दूसरों को वो चीज़ ना मालूम हो, मुझे अलग से कुछ इल्म दिया हो, अलग से कुछ बातें बताई हो जो दूसरों को उसका इल्म ना हो सके, ऐसा कुछ मेरे पास नहीं है। उन्होंने खुद जो है बड़ी वजाहत के साथ ये बात कही है, और उनकी ये बात जो हदीस की मशहूर किताबें हैं, सही किताबें हैं, उनके अंदर ये अहादीस मौजूद। तो मैंने आपके सामने जिक्र किया कि सबसे जो जो है हदीस जो बिल्कुल क्लियर है, वादे है, जिसकी रोशनी में ये बात कही जा सकती है कि मैयत की तरफ से कुर्बानी की जा सकती है, वो हदीस बिल्कुल ज़ईफ हदीस और वो काबिले इस्तेदलाल नहीं है। और पुराने जो उलमा गुजरे हुए हैं उनमें से बहुत से लोग जो इस बात के कायल थे कि मैयत की तरफ से कुर्बानी कर सकते हैं, वो उस हदीस से दलील देते रहे हैं। उनके यहाँ वही यही चीजें जो है दलील के तौर पर रही है। एक दूसरी चीज जो मुतकद्दमीन के यहाँ, यानी जो पहले स्कॉलर्स गुजरे हुए हैं हमारी उस उम्मत में, उनके यहाँ एक दूसरी दलील जो बहुत मशहूर दलील है, जो आम तरीके से किताबों में मौजूद है और खास तरीके से फिक्हे हम्बली की किताबों में उसका जिक्र बड़ी कसरत से किया जाता है, वो ये है कि कुर्बानी को सदके पर कयास कर, कुर्बानी ये इसको सदके पर कयास करते हैं। कहते हैं कि सदका करना मय्यित की तरफ से, जिसे माली इबादत कहा जाता है, माली इबादत करना मय्यित की तरफ से जायज है, और ये जानवर खरीद करके ज़बह करना ये भी माली इबादत है, और इस लिहाज से मय्यित की तरफ से ये इबादत की जा सकती है। यानी जैसे मय्यित की तरफ से सदका करना जायज है, तो मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना भी जायज है। ये एक दलील भी पेश करते रहे और ये दलील मुतकद्दमीन के यहाँ मौजूद रही है, और फिक्हे हम्बली की किताबों में, बाज़ किताबों में इस दलील का जिक्र भी है, और इसी वजह से हमने बाज़ उलमाए हनाबिला को पढ़ा है कि वो लोग मय्यित की तरफ से कुर्बानी के जवाज की बात करते हैं तो खास तरीके से इस दलील को जिक्र भी करते हैं, और सलफ के में से बाज़ लोगों के अकवाल को जिक्र करते हैं कि वो ये कहते रहे हैं कि मय्यित की तरफ से सदका करना जायज है तो कुर्बानी करना भी मय्यित की तरफ से जायज। लेकिन ये दलील सही नहीं है, यानी ये इस्तिदलाल सही नहीं है, इस तरह से दलील लेना ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है, इस सिलसिले की तीन बातें मैं आपके सामने पेश करना चाहूंगा। ये जो भी हमारे सामने जो है प्रूफ्स पेश किए जाते हैं, तो एक बड़ा अहम जो है एक बड़ी अहम जिम्मेदारी हमारी ये होती है, जिसे हम एनालिसिस कहते हैं, यानी इन दलाइल का हम तजिया भी करें, एनालाइज करें उनको कि क्या ये दलील लेना सही भी है या नहीं। क्योंकि ये याद रखिएगा कि दुनिया में आज तक कोई भी ऐसा शख्स नहीं गुजरा है जो अपनी कोई बात कहता भी हो और उसके लिए कोई दलील ना पेश करता। कोई ऐसा मसला फिकही किताबों में नहीं है, जो मदाहिब अरबा कहलाते हैं, जो फिक्र के चार मशहूर जो है मजाहिब हैं, जो फिक्र हनफी, फिक्र शाफी, फिक्र मालिकी और फिक्र हम्बली, आप पढ़ करके सबकी किताबें पढ़ के देखिए, उनके यहाँ जो भी मसला होता है तो उसकी कोई ना कोई दलील वो पेश करते हैं। दलील के बगैर तो कोई कोई बात नहीं पेश करता। तो किसी मसले के लिए दलील का होना या दलील का जिक्र किया जाना ये काफी नहीं होता है।
उसके सही होने के लिए ये काफी नहीं है, ये इनफ नहीं है, बल्कि क्या है, उस दलील का सही होना जरूरी है। और अगर दलील सही है तो उससे दलील लेने का जो तरीका है, जो मेथड है, वो मेथड भी, वो तरीका भी, वो मनहज भी सही होना चाहिए, तभी जा करके उससे दलील लेना सही होता है। तो ये चीजें, और इसको पहचानने के लिए हमें उसूल फिक्र पढ़ना पड़ता है। उसूल फिक्र जो है बाकायदा ये भी एक खास सब्जेक्ट है जिसके जरिए से हमें ये पता चलता है कि कभी भी कुरान की आयत से या किसी हदीस से दलील लेने का तरीका क्या है, सही तरीका क्या है। वरना दलील की बात करें आप तो दलील तो इबलीस के पास भी थी। इबलीस ने जब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने पूछा उससे, भाई तुमने इनकार क्यों कर दिया, जब मैंने तुम्हें हुक्म दिया सजदा करने का तो तुमने इनकार क्यों किया। तो उसने उसके लिए दलील पेश की कि मैं सजदा क्यों नहीं कर सकता था। और दलील क्या पेश की कि खलकतनी मिन नारिन व खलकतहु मिन तीन, कि मेरे रब आपने मुझे आग से पैदा किया है और उसको मिट्टी से पैदा किया। अब ये उसका, उसके लिए उसके पास जो है प्रूफ है कि मैं सजदा उसको नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी थ्योरी ये रही इसकी रोशनी में कि आग का जो है की बात ये होती है कि आग हमेशा ऊपर की तरफ जाती है, आग थोड़ी ना झुकती है, आग झुकती नहीं है, आग ऊपर की तरफ जाती है। और तो मुझे आग से पैदा किया गया है तो मैं ऊपर जाने वालों में से हूं, मैं किसी के सामने झुकने वाले में से नहीं। ये उसकी थ्योरी थी। और कहा कि आदम को मिट्टी से पैदा किया, मिट्टी के बारे में क्या बात होती है कि मिट्टी को कभी भी आप उछालोगे तो मिट्टी नीचे की तरफ आएगी, जो जमीन के अंदर कशिश है उसके लिहाज से वो हमेशा नीचे की तरफ आती है। तो मिट्टी का काम यह है कि वो उसके अंदर तवाजो हो, वो नीचे की तरफ जाए, उसका काम झुकना होता है, नीचे आना होता है, आग का काम ये नहीं होता है। तो ये चीज उसने जो है पेश की कि मैं चूंकि आग से पैदा किया गया हूं तो मैं आदम से बेहतर हो गया, और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया है तो मिट्टी का काम झुकना है, आग का काम उठना है, तो मैं आदम के लिए सजदा नहीं कर सकता। दलील तो उसने भी पेश की थी। दलील का पेश किया जाना मेरे भाइयों किसी चीज के सही होने के लिए काफी नहीं होता, क्योंकि तो दलील तो हर कोई पेश करता है, बल्कि ये जरूरी होता है कि दलील को भी बाकायदा उसको एनालाइज करके देखा जाए, उसको तजिया करके देखा जाए कि ये दलील सही है या नहीं। या अगर दलील सही है, दलील सही होने का मतलब क्या होता है, तो कुरान की जो आयत है जिससे इस्तदलाल करते हैं तो हाँ वो कुरान की आयत है, हदीस जिससे इस्तदलाल करते हैं वो हदीस सही है, तो ये हदीस सही है, कुरान तो सबकी सब मुतवातिर है, साबित है, वो सब जो है, तो दलील तो सही है, लेकिन दलील लेने का तरीका भी सही है क्या। जो उसूल फिक्र में पढ़ाया जाता है, जो उम्मत के यहाँ उसूल बताए गए हैं किसी भी जो है कुरान की आयत या हदीस से दलील लेने के लिए, क्या उसके साथ ये चीज मेल खाती है या नहीं, या ये तरीका उसके साथ जो है जुड़ता है या नहीं जुड़ता, ये जानना भी बहुत जरूरी होता है। तो बाज लोग क्या कहते हैं, हाँ इसकी दलील है, इसकी दलील है, दलील होना काफी नहीं होता। इसीलिए जब हम दलायल पेश करते हैं ना तो दलायल का तजिया भी पेश करते हैं, उसका एनालाइज भी करते हैं। जैसे अभी हम इसके लिए आपके सामने पेश कर रहे हैं जो तो कयास करते हैं सदक़े के ऊपर, तो कुर्बानी को सदक़े के ऊपर कयास करना ये सही नहीं है। ये तीन जरिए से हम इसको जो है जायजा लें। सबसे पहली बात यह है कि कुर्बानी सिर्फ माली इबादत नहीं, ये जानना भी जरूरी है कि कुर्बानी एक सिर्फ माली इबादत नहीं है, बल्कि कुर्बानी में माल के साथ इंसान की जिस्मानी मशक्कत भी, या जो उसकी तरफ से नियाबत करता है उसकी वो मशक्कत भी उसमें लगती है। जैसे हज का मामला, हज सिर्फ क्या है, पैसा नहीं खर्च करना होता है, हज में पैसा भी खर्च करना पड़ता है, वो माली इबादत भी है इस लिहाज से,
और उसमें जो है फिजिकल जो है इंसान का जो है फिजिकल जो करिए यानी जिस्मानी तौर पर भी उसको वहां जो है वो काम अंजाम देने होते हैं, तो ये फिजिकल एक्टिविटीज भी उसके अंदर मौजूद है, फिजिकल इबादत भी मौजूद है। तो ये सारी चीजें हैं, तो वो माली इबादत भी है, जिस्मानी इबादत भी है, और इसी तरीके से कुर्बानी के अंदर भी ये चीज है। वरना अगर ये सिर्फ माली इबादत होती तो फिर क्या जरूरत थी कि बकरा खरीदे आदमी, वो तो पैसा ही है उसी को दे देता गरीब मिस्किन को, हो गया मसला खत्म हो गया, फिर जो है ये सवाल ही नहीं उठता था कुर्बानी करने का। अगर 10,000 का बकरा खरीद करके किसी मस्जिद की तरफ से कुर्बानी कर रहे हैं तो वही 10,000 सदका ही का मसला है, तो मस्जिद की तरफ से गरीबों मिस्किनों में खाना तकसीम कर देते, बात खत्म हो जाती, कुर्बानी करने की क्या जरूरत थी। अगर ये सिर्फ माली इबादत ही का मसला होता तो फिर कुर्बानी करने की जरूरत नहीं थी। दूसरी बात ये कि ये जो बात कही जाती है कि ये जो है सदके पर उसको कयास करके कुर्बानी मय्यित की तरफ से कुर्बानी के जवाज की बात कही जाती है, ये कहीं क्यों सही नहीं है। दूसरी उसकी वजह ये है कि कुर्बानी ये सदका नहीं है, कुर्बानी एक मुस्तकिल इबादत है जिसमें ये शक्ल जायज है कि जो कुर्बानी करता है वो खुद भी वो गोश्त खा सकता है और कुर्बानी के जानवर की हर चीज वो इस्तेमाल कर सकता है। पहले मैंने आपको बताया यहां तक कि जो स्किन है कुर्बानी के जानवर की वो खुद भी इस्तेमाल कर सकता है, उसको सिर्फ बेचने से मना किया गया, गोश्त को बेचने से मना किया गया, उजरत पर देने से मना किया गया, लेकिन खुद खा सकता है, पूरा गोश्त रख करके खुद खा ले, अपने दोस्तों को खिला दे, कोई वो मानत नहीं। तो क्या सदका जो है आदमी खुद खा सकता है? सदका करने वाला शख्स खुद अपने सदके का माल खुद खा सकता है? हरगिज नहीं खा सकता, जायज नहीं है उसके लिए। तो इसलिए कुर्बानी ये सदका नहीं। अगर कुर्बानी ये सदका होती तो फिर जो है कुर्बानी के जानवर का गोश्त खाना उस शख्स के लिए जायज नहीं होता जिसने कुर्बानी की है। ये बात आपके सामने जो है आ गई, ये दूसरी जो है वजह। तीसरी बात क्या है कि ये जो है कुर्बानी एक इबादत है, सदका इबादत है, और इबादत का मामला ये होता है कि शरीयत में इबादतें ये जो है तौकीफी कहलाती हैं, यानी इनमें एक को दूसरे पर कयास नहीं किया जाता। कुर्बानी एक अलग इबादत है, सदका करना एक अलग इबादत है। अगर मरने वाले की तरफ से सदका करना जायज हुआ तो इसका मतलब ये नहीं कि कुर्बानी करना भी जायज हो जाएगा, नहीं। तो आप कल से ये भी कहना शुरू कर देंगे ठीक है साहब मय्यित की तरफ से जो है सदका करना जायज है, तो हम ऐसा करते हैं कि मय्यित की तरफ से हमको मसलन 1,000 रुपये सदका करना है, तो हम ऐसा करेंगे कि एक जो है 10 जो है मौलवियों को हाफिजों को बुला करके कुरान घर में पढ़वा लेंगे और उन जो है उनको दे देंगे हम जो है 100-100 रुपये। इस तरीके से मय्यित की तरफ से गया कि हमने सदका कर दिया ये कुरान खानी करवा करके, तो ये भी कोई कहेगा कि फिर ये भी जायज है क्योंकि इसमें भी तो पैसा ही ना खर्च किया हमने और क्या किया। कोई भी काम जो है बाद में कोई भी शख्स कह सकता है कि मय्यित की तरफ से हमने ये काम करवा लिया तो सदका ही ना है, हमने पैसा ही ना खर्च किया, कौन सा काम किया इसके बाद, ये लोग कहना शुरू कर देंगे, ये सारी बातें आनी शुरू हो जाएंगी। तो याद रखिए कि सदका अपने आप में एक इबादत है, कुर्बानी अपने आप में एक इबादत है, कुर्बानी ये सदका है ही नहीं। और क्यों सदका नहीं है मैंने आपके सामने उसको वाजह कर दिया, क्योंकि कुर्बानी का गोश्त, हमने तो आपसे ये कहा कि कुर्बानी के जानवर की हर चीज वो इस्तेमाल कर सकता है, जो जायज है वो हर चीज इस्तेमाल कर सकता है, उसके लिए जायज है। जिन चीजों का इस्तेमाल करना जायज है, बहता हुआ खून तो हराम है, इसलिए उसकी वो कहीं कोई शख्स कहे कि हर चीज तो फिर वो भी दाखिल या नहीं, वो चीज नहीं, क्योंकि तो वो तो शरीयत में हराम, जो चीज शरीयत में हराम है वो हराम है, लेकिन जो जायज चीजें हैं वो सिर्फ इस वजह से कि वो सदका है वो हमारे लिए हराम हो ऐसा कुछ नहीं है, हमारे लिए कुर्बानी के जानवर की हर चीज जायज। ये इस लिहाज से हमने आपसे कहा कि कुर्बानी और सदका को एक साथ नहीं मिलाया जा सकता और ये दलील के तौर पर नहीं पेश कर सकते। जब ये बातें पेश की गई
तो हमने ये पढ़ा है, बाज़ हम्बली किताबों में भी ये है और बाज़ अहले इल्म के ताल्लुक से ये बात जिक्र की गई है कि उसके बाद जब उनके सामने इस तरह की बातें जिक्र की गई तो उन्होंने ये कहना शुरू किया कि हाँ, मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना जायज़ है, लेकिन कुर्बानी करने वाला शख्स, मय्यित की तरफ से कुर्बानी करने वाला शख्स पूरा गोश्त गरीबों में तकसीम करेगा, खुद नहीं खाएगा। यानी वो मसला फिर आ जाता है कि सदका, गोया कि ये सदका है। कुर्बानी की तो बात यह होती है कि कुर्बानी का जानवर का गोश्त, मैंने आपसे कहा कि कुर्बानी करने वाला इस्तेमाल कर सकता है, वो जायज है उसके लिए। फिर ये कहना कि जो नहीं नहीं ये कुर्बानी जो मस्जिद की तरफ से पूरा गोश्त गरीबों में तकसीम किया जाएगा और खुद वो नहीं खा सकता, फिर ये मसला भी आएगा कि रिश्तेदारों को भी नहीं दे सकता जिनके लिए सदका जो है का माल खाना जायज नहीं, और जो मालदार हैं रिश्तेदारों में से उनको भी नहीं दे सकता। तो ये सब कहाँ से? कुर्बानी के गोश्त के बारे में तो ये है, कुरान में भी अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है, अहादीस में मौजूद है कि खुद भी खाओ, दूसरों को भी खिलाओ, मोहताजों को भी दो, जो काने हैं उनको भी दो, जो सवाली हैं उनको भी दो, जो मांगते हैं उनको भी दो, जो नहीं मांगते उनको भी दो। ये सारी चीजें जो है उसके बारे में आई हुई है, खुद खाने के बारे में बात आई हुई है। तो एक तो आप कुर्बानी की बात करते हो और फिर जो कुर्बानी के अहकाम है उससे पीछे हट जाते हो, कहते हो नहीं ये सदका है इसलिए पूरा को जो है गरीबों में तकसीम किया जाएगा। इसलिए ये दूसरी जो दलील थी हमने आपके सामने पेश किया, और आम तरीके से मुतकद्दिमीन के यहाँ यानी जो पहले गुजरे हुए स्कॉलर्स हैं उनके यहाँ अगर कोई जो है कायल रहा है, मय्यित की तरफ से कुर्बानी करने के जवाज का कायल रहा है, तो वो यही दलीलें पेश करते रहे। बाद के लोग अब चाहे जहन में एक बात पहले से बैठा लिया कि भाई मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना चाहिए, हम करते आए हैं तो जाएंगे। अब ये दलीलें जब पेश किए और इसको जो है तो पूरे तरीके से जो है इसका पोस्टमार्टम कर दिया गया कि जो है इससे दलील लेना सही नहीं है, पूरे तरीके से इसको क्लियर कर दिया गया, वाजे कर दिया गया, तो अब क्या शुरू करते हैं? अब ये कहना शुरू करते हैं कि नहीं ऐसा है कि और भी दलीलें हैं हमारे पास, अब कुछ नए दलायल पेश करते हैं, ऐसे दलायल ऐसे प्रूफ जो पहले लोगों ने कभी भी मय्यित की तरफ से कुर्बानी के जवाज के बारे में ये दलीलें पेश नहीं। उनमें से एक जो है बात ये है, वो हदीस पेश करते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जो है कुर्बानी करते थे तो आप दो जो है जानवर जो है कुर्बान किया करते थे, और दो जानवर जो है कुर्बान करने में कि इसका ये जो है ख्याल रखते थे कि एक जानवर अपनी तरफ से कुर्बान करते थे और एक जानवर अपनी उम्मत की तरफ से अपने घर वालों की तरफ से करते थे, दो जानवर जो है कुर्बान करते थे, ये एक जो है अपनी तरफ से और एक जो है अपने अपनी उम्मत की तरफ से, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की तरफ से और जो है और एक जानवर अपनी तरफ से और अपने घर वालों की तरफ से ज़बह करते थे। ये हदीसें जो है कई एक हैं जिसमें इस तरह के अल्फाज आए हुए हैं, बाज़ हदीसें उसको अरबी में मैं पढ़ करके आपको सुनाता हूँ और उसका तर्जमा भी उर्दू में करता हूँ। एक हदीस जो है अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत की जाती है और रिवायत की गई है ये हदीस अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है लाने का हुक्म दिया था, कबशा यानी जो है शीप जिसे आजकल आप कह लेते हैं, शीप जो है लाने का हुक्म दिया जो सींग वाला हो और जो है जब चलता हो तो काले में चलता हो, देखता हो तो काले में देखता हो, ऐसे जो है जानवर जो कि बहुत खूबसूरत माने जाते हैं और बहुत अच्छे जो है जानवर देखने में ये बहुत अच्छे लगते हैं, खूबसूरत जो है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर एक खास चीज ये भी थी कि आप कोई भी चीज हो तो जाहिर में देखने में भी वो चीज बहुत अच्छी लगे, ब्यूटीफुल हो, ये आप पसंद करते थे। अब कोई भी जानवर लाके खरीद करके कुर्बानी कर दो, वैसा आप नहीं करते थे। जब कुर्बानी के जानवर को खरीदने के लिए आप भेजते थे सहाबा को तो बाकायदा ये नसीहतें भी करते थे कि किस तरह का जानवर खरीद के लाना,
अच्छा देखने में अच्छा भी लगे। भाई जानवर कोई भी हो, काटेंगे तो वही गोश्त निकलेगा, वही चीज है, लेकिन ऐसा नहीं, ये सोच होती है इंसानों की अलग अलग। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो है जिसको हम जमालियात यानी खूबसूरती की बात कहते हैं, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिरी खूबसूरती को भी देखते थे, उसका भी ख्याल करते थे। तो जानवर खरीदने में भी इसका जो है ख्याल करते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसके बारे में बाकायदा जो है हिदायत भी देते थे। वो बात भी मैंने आपके सामने जो है बयान की है, ये बात भी जिक्र की है मैंने आपके सामने। तो ये असल में जो जानवरों की सिफात मैंने बताई अभी आपको कि देखता हो यानी आंख के पास काला है उसके, और चलता है तो पैर पैर क्या है काला है, बैठता है तो काला है, और जो है तो पेट का हिस्सा जो नीचे का होता है उतना हिस्सा काला, बकिया हिस्सा बिल्कुल सफेद। तो ऐसा जो है, ऐसे शिप्स जो है, ऐसे जानवर देखने में बड़े खूबसूरत लगते थे। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे जानवर को लाने का हुक्म देते थे। कहते हैं कि कहती हैं अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कि जब फिर आप फिर ज़बह करते तो उसको लेटाते थे, और ज़बह करते हुए आप ये पढ़ते थे, बिस्मिल्लाही अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद व आले मुहम्मद व मिन उम्मते मुहम्मद, कि अल्लाह तू कबूल फरमा ले मोहम्मद की तरफ से, आले मोहम्मद की तरफ से यानी मोहम्मद के घर वालों की तरफ से, आपकी फैमिली की तरफ से, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की तरफ से, ऐ अल्लाह तू कबूल फरमा ले। तो उसमें उम्मत का लफ्ज भी आया हुआ है, आल का लफ्ज भी हुआ, आल का मतलब घर वाले, उम्मत जो है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है वो उम्मत जो। ये हदीस थी अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी ये हदीस। और एक दूसरी हदीस जो कि अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हो से मरवी है, ये सही हदीस है अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हो हदीस जो अभी हदीस मैंने पेश किया, तो ये हुक्म भी आपके सामने वाजे करता चलो कि ये सही हदीस है। इसी तरह से एक दूसरी हदीस अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हो से हदीस मरवी है, वो कहते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा करते तो इश्तरा कबशैन अज़ीमैन अक़रनैन अमलहैन मौजूअैन, कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा करते तो आप दो बड़े बकरे जो है खरीदते थे, सींग वाले, ये जो है बकरी ये शीप जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, क्योंकि गोट और शीप का जो फर्क है वो ज़हन में रहना चाहिए, शीप जो है। तो कहा कि जो है दो सींग वाले बड़े बड़े बकरे, और अमलहीने खूबसूरत, देखने में जो बहुत अच्छे लगते थे, बड़े खूबसूरत लगते थे, ऐसे जो है बकरे, मौजूअने जो बकरे खसी किए हुए होते थे, तो ऐसे बकरे उनका गोश्त और अच्छा होता है जिनकी खसी हो जाती है। तो बकरे वैसे गोश्त खाने के लिए ऐसे बकरे जो है बेचे जाते हैं, तो ऐसे बकरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है लाने के लिए बोलते थे, ऐसे बकरे लाने के लिए आप कहते थे। तो ये बात मैं आपके सामने जिक्र कर रहा था। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इसको ज़बह करते तो फ़ज़बा अहदहुमा अन उम्मतिही, इन दो बकरों में से एक को आपने अपनी उम्मत की तरफ से ज़बह किया, मन शहीद अल्लाह बितौहीदी, अपनी उम्मत के उन लोगों की तरफ से जो तौहीद के कायल रहे हैं और जिन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहुंचाने की शहादत दी है, वह ज़बहल आखर अन मुहम्मद व आले मुहम्मद, और दूसरे बकरे को मुहम्मद यानी अपनी तरफ से और अपने घर वालों की तरफ से आपने ज़बह किया। ये दूसरी हदीस है और ये हदीस भी सही हदीस है अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की। पहली जो हदीस थी अम्मा आयशा की रजी अल्लाह तआला अन्हा वो तो सही मुस्लिम की रिवायत है, और ये दूसरी हदीस सुने इब्ने माजा की रिवायत है और ये भी सही रिवायत है। तीसरी हदीस अबू राफे उसके रावी हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा करते, आप जब कुर्बानी करते तो इश्तरा कबशैन अज़ीमैन, आप दो बड़े बड़े जो है बकरे खरीदते, और अक़रनैन सींग वाले, अमलहैन खूबसूरत, फ़ाइदा सल्ला व खतब अन्नास,
जब आप ईद की नमाज पढ़ लेते, लोगों को खुतबा भी दे लेते, अता अहदहुमा वहुवा कायमुन फी मुसल्लाहु, तो आते एक के पास, दो बकरे हैं, एक बकरे को लेते उसी ईदगाह में ही, फज़बहहु बिनफ्से ही, खुद ही आप उसको ज़बह करते थे, और या ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा हाज़ा अन उम्मती जमीयन, कि ऐ अल्लाह ये मेरी पूरी उम्मत की तरफ से है, जिन्होंने भी तौहीद की शहादत दी है और इस बात की गवाही दी है कि मैंने अल्लाह के पैगाम को पहुंचा दिया है। फिर उसके बाद, एक से फारिग होने के बाद, फिर दूसरे जो है बकरे को लेकर के आते और उसको ज़बह करते थे आप अपनी तरफ से, और कहते थे दुआ में, हादा अन मोहम्मद व आले मोहम्मद, कि ये मोहम्मद की तरफ से और आले मोहम्मद की तरफ से, मोहम्मद के घर वालों की तरफ से, इस तरीके से आप दो जानवरों की कुर्बानी करते थे। एक चौथी हदीस है जो जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं कि वो एक मरतबा कि वो जो है ईद उल अजहा के मौके पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ईदगाह में हाजिर थे। जब आप खुतबे से फारिग हो गए तो आपने उस मौके पर जो है आपके सामने एक बकरे को लाया गया, आपने उसे अपने हाथ से ज़बह किया और ये दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर हादा अन्नी वअम्मा लम युज़ह्ही मिन उम्मती, कि ये मेरी तरफ से है और मेरी उम्मत के उन लोगों की तरफ से है जिन्होंने कुर्बानी नहीं की है, जिन्होंने कुर्बानी नहीं की है। अम्मा लम युज़ह्ही मिन उम्मती, मेरी उम्मत के वो लोग जिन्होंने कुर्बानी नहीं की है उनकी तरफ से। तो ये मेरे भाइयों चार हदीसें हमने आपके सामने पेश की है, चार हदीसें जिसमें ये बयान है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जानवर अपनी उम्मत की तरफ से भी जो है कुर्बान करते थे, अपनी उम्मत की तरफ से भी कुर्बानी करते थे। इसमें कहीं मय्यित का जिक्र नहीं है, ये हदीसें जो है सही हैं, इसमें कहीं मय्यित का जिक्र नहीं है, लेकिन इसको दलील के तौर पर कैसे पेश करते हैं वो लोग जो मय्यित की तरफ से कुर्बानी के जवाज के कायल हैं, वो उसको कैसे दलील के तौर पर पेश करते हैं? उनकी दलील लेने का तरीका क्या है? तो दलील लेने का तरीका यह है कि कहते हैं कि उम्मत का जो लफ्ज है इन अहादीस में, कि आपने उम्मत की तरफ से कुर्बानी की है, तो उम्मत में ऐसे लोग भी थे जिनका इंतकाल हो चुका था, और ऐसे भी लोग थे जो मौजूद थे, और ऐसे भी थे जिनका इंतकाल हो चुका था। तो जब ऐसे लोग भी उम्मत में दाखिल थे जिनका इंतकाल पहले हो चुका है, जो मर चुके हैं, तो इससे ये बात साबित हो जाती है कि मरने वाले की तरफ से कुर्बानी करना जायज है। ये दलील लेने का तरीका है। तो हमने आपसे कहा ये हदीसें सही हैं, लेकिन यहां पर मसला क्या है? दलील लेने का ये तरीका सही, इससे मय्यित की तरफ से, मरने वाले की तरफ से कुर्बानी के जायज होने की बात कहना ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? इसको भी हम तीन तरीके से आपके सामने, वैसे तो हम जब इसका तज्जिया करते हैं, एनालाइज करते हैं इसको, तो बहुत सारी जो है चीजें पेश करते हैं, सिर्फ तीन ही नहीं, लेकिन फिलहाल जो हमारे पास वक्त है उसको सामने रखते हुए तीन बातें हम इसके बारे में जिक्र करेंगे। पहली बात ये कि अगर उम्मत के लफ्ज से दलील लेते हैं कि उम्मत के इस लफ्ज में, इस वर्ड में वो लोग भी दाखिल हैं जो मौजूद थे, और वो लोग भी दाखिल हैं जो मर चुके थे, अगर आप इससे दलील लेते हो तो फिर तो उम्मत के इस लफ्ज में वो लोग भी शामिल हो जाएंगे जो आगे और आने वाले हैं, क्योंकि तो कयामत तक जो भी आएंगे और जिन्होंने इस्लाम को कबूल किया, जो मुसलमान होंगे, जो तौहीद की शहादत देंगे, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने और आपकी रिसालत के पैगाम को पहुंचाने की गवाही देंगे, वो सब की सब तो इसमें दाखिल हो गए। तो क्या आप ये भी कहना होगा, ये भी जो है कहेंगे कि मय्यित की तरफ से भी कुर्बानी करना चाहे, जो मौजूद है उनकी तरफ से भी, और जो बाद में भी हमारी फैमिली में जितने भी आने वाले हैं ना लोग, जितने भी बाद में आएंगे सबकी तरफ से कुर्बानी करना चाहे?
तो हम एक कुर्बानी अपनी तरफ से और एक कुर्बानी अपने उन बच्चों की तरफ से जो अभी पैदा ही नहीं हुए, करना शुरू करें, इसका कोई भी कायल नहीं। उम्मत के इस लफ्ज में तो फिर आने वाले लोग भी तो दाखिल हैं। अगर उम्मत के लफ्ज से दलील ले रहे हो मेरे भाई, तो यकीन मानो कि फिर आपको आने वाले लोगों की तरफ से भी कुर्बानी फिर जायज होने को मानना। तो आदमी जो है कुर्बानी का जानवर खरीद करके मरने वालों की तरफ से भी कुर्बानी करे, आने वालों की तरफ से भी कुर्बानी करे। ये जो है पहली चीज, और कोई भी इसका कायल नहीं है कि जो बाद में आने वाले लोग हैं उनकी तरफ से कुर्बानी करना जायज है, जो अभी पैदा ही नहीं हुए उनकी तरफ से कुर्बानी करना जायज है, कोई भी इसका कायल नहीं है। फिर यहां ये बात, जब इस तरह की बातें हमने पेश की तो लोग ये कहना शुरू, क्योंकि पहले से जहन में बात हो गई ना, माइंड सेटअप होता है, हाँ नहीं कुर्बानी करना मैयत की तरफ से जायज है। तो क्या है अब, जब चूंकि अब इससे दलील भी ले लिया, उसका जवाब भी दे दिया, और उसूल फिक्र के लिहाज से फिर ये इस्तदलाल सही नहीं है उम्मत के लफ्ज से, क्योंकि अगर उससे आप दलील लेते हो तो फिर आने वाले जो लोग हैं आइंदा आएंगे पैदा होंगे हमारे जो है नस्ल में, तो हम सबकी तरफ से कुर्बानी करना शुरू करें अभी से, वो बात भी सामने जो है लानी पड़ेगी। जब ये बात कहना शुरू किया तो कहने लगे उसके बाद से लोग कि नहीं नहीं इसमें फेले मादी का सेगा आया हुआ है, फेले मादी का सेगा आया हुआ है, वो असल में वो शर्त के, फेले शर्त के तौर पर आया हुआ है। वो अरबी जबान से थोड़ा वाकिफियत होना भी बहुत जरूरी होता है ना, अरबी जबान जो है वो बहुत गहराई के साथ आना चाहिए, किसी कुरान की आयत या हदीस से दलील लेना हो तो बहुत डेप्थ में जाना बहुत जरूरी होता है, उसमें मामूली अरबी जानने वाले लोग ये सब नहीं कर सकते। तो ये फेले माजी है ना, तो इस तो पास्ट के लिए होता है ना, इसलिए पहले जो गुजरे होंगे ना सिर्फ वही जो है उसमें आएंगे, जो आने आने वाले लोग हैं वो उसमें नहीं आएंगे। भाई साहब जो है जब शर्त के साथ, इसमें शर्त के साथ फेले माजी आता है, तो ये कोई जरूरी नहीं होता है कि वो गुजरे हुए उसके बारे में ही बात उसके अंदर, वरना ऐसी भी हदीसें मौजूद है मन قال لا اله الا الله دخل الجنه, हदीस में ये आता है, बड़ी मशहूर हदीस है, आप सुनते रहते हैं बार बार, मन قال لا اله الا الله, मन ये इसमें मौसूल है अरबी खिलाफ से, قال ये फेले माजी है कि जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह वो जन्नत में दाखिल होगा, दखल अल जन्ना, दखल अल जन्ना भी क्या है, पहले माजी है। तो हम क्या ये कहेंगे कि जिस वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस फरमाई थी उस वक्त तक जो लोग थे वही इसमें दाखिल होंगे, आगे वाले नहीं आएंगे उसमें? ऐसा नहीं होता है। ये जो बयान करने का अंदाज होता है शर्त वाला, उसमें चाहे फेले माजी ही क्यों ना हो, लेकिन इसमें ऐसा कुछ मामला नहीं होता है कि जो उसमें वही लोग दाखिल होंगे जो गुजर चुके हैं, नहीं, वो शर्त में जो लोग आएंगे, कंडीशन जो कही गई है क्या है कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा ये कंडीशन है वो जन्नत में दाखिल होगा, ये उसका जवाब। तो ये भी जो है जो बयान किया गया है कि मेरी उम्मत के उन लोगों की तरफ से जिन्होंने जो है गवाही दिया है, गवाही दिया यानी ये उन्हीं लोगों के लिए खास है जिन्होंने तौहीद जो के कायल है, इसमें ये बात नहीं आती है कि वो पहले गुजर चुके हो या मौजूद हो, तौहीद के कायल जो लोग भी रहेंगे, चाहे पहले के जमाने में हो, चाहे आज के जमाने में हो, चाहे आगे के जमाने में हो, सब की सब उसमें दाखिल होते हैं। तो ये बात हो गई, इसलिए उससे ये दलील नहीं ली जा सकती। और दूसरी बात क्या है कि अगर आप उम्मत के लफ्ज से दलील लेकर के ये बात कहते हैं कि मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना जायज है, तो फिर हम ये कहेंगे कि इस हदीस में तो जिंदों के साथ मुर्दों को शामिल किया गया, और आप जो बहस कर रहे हैं हमारे साथ मय्यित की तरफ से मुस्तकिल कुर्बानी की बहस कर रहे हैं, उसके जायज होने की बात कर रहे हैं। एक बेटा पूछता है, बच्चा पूछता है कि मैं अपने बाप की तरफ से कुर्बानी कर सकता हूं?
अपने मरे हुए माँ की तरफ से कुर्बानी कर सकता हूँ, अपने भाई की तरफ से कुर्बानी कर सकता हूँ, अपने चचा की तरफ से कुर्बानी कर सकता हूँ। ये तो जो है आप किसकी तरफ से कुर्बानी पेश करने की बात करते हो? मरने वाले की तरफ से। कभी अगर ये कहते कि भाई हम कुर्बानी कर रहे हैं और हमारे दिल में ये है कि ये मेरी तरफ से भी है, मेरे सारे घर वालों की तरफ से, अब उसमें चाहे कोई मर चुका हो कोई जिंदा हो सब उसमें आ गए, चलो भाई इस हद तक तो बात कोई भी मान सकता था। लेकिन मसला क्या है यहाँ पर? मसला ये है कि आप ये कहते हो कि मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना चाहे और उसके लिए दलील ये पेश करते। तो इसको उसूल फिक्ह की जबान में कहा जाता है, जो उसके लिए बहुत अच्छा लफ्ज है, कि अद्दलील अखस्सु मिन अद्दावा, कि ये दलील आपके दावे से ज्यादा खास है, आपके दावे पर पूरी फिट नहीं उतर रही है। क्योंकि तो जो आप दलील पेश कर रहे हो और आपके जो दलील लेने का अंदाज है वो तो ये कह रहा है कि उम्मत के लफ्ज में चूंकि पहले के लोग भी शामिल हैं और आपके लोग भी शामिल हैं, इसलिए जो मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना जायज। तो ये तो सिर्फ क्या हुआ कि जिंदों के साथ मुर्दों को शामिल किया, तो दलील तो इसी हद तक ना बनेगी, वो सिर्फ मुर्दों के लिए कैसे बनेगी? और आप जो दलील, आप जो दावा करते हैं, वो दावा क्या है कि सिर्फ मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना जायज। दलील आपके दावे का साथ नहीं देती कहीं भी। जो है जब आप दावा और दलील को देखोगे, एक आपका दावा और एक प्रूफ आप पेश करते हो, प्रूफ और दावे में बहुत फर्क है। ये बात भी जो है नोट कर लें, इसमें एनालाइज करते हुए जो हम जिक्र करते हैं इसको, वो ये है कि इसी हदीस, जो हदीसें आई हुई हैं इस माने की, उनमें से एक हदीस में जो कि जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है, जो सुनने अबी दाऊद की रिवायत है, उसमें जो अल्फाज आए उसमें एक लफ्ज ये भी है, अम्मन लम युज़ह्हि मिन उम्मती, कि ये मेरी उम्मत के उन लोगों की तरफ से जिन्होंने कुर्बानी नहीं किया। तो ये उसूल फिक्ह का जो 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 उसूल है ना फिक्ह के, उसमें एक बात ये भी जिक्र की जाती है कि अगर कहीं कोई हदीस मुतलक आई है, यानी वो जनरल जो है उसमें सभी आ रहे हैं उम्मत जैसे लफ्ज था, और कहीं ये आया कि उम्मत के वो लोग जिन्होंने कुर्बानी नहीं की है, तो अब जो वहां पर आया था जो थोड़ा कॉमन था उसको इसके साथ खास कर दिया जाएगा कि ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के उन लोगों की तरफ से जो कुर्बानी नहीं कर सकते थे, जिनके पास कुर्बानी करने की ताकत नहीं थी, तो उनको जो है उनके ततीब खातिर कहते हैं अरबी में इसको, यानी जो है उनको जो है उनके दिल के सुकून के लिए, कि कहीं ये गरीब और मिस्कीन लोग ये ना समझें कि हमारे पास पैसा नहीं था, हम कुर्बानी नहीं कर सके, कुर्बानी की इस इबादत से हमें महरूमी हो गई, तो उनके जो है दिल के सुकून और दिल के इत्मीनान के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सब की तरफ से कुर्बानी कर दिया करते थे। और इसमें मुर्दा लोग नहीं, वो जो जिंदा लोग उस वक्त मौजूद थे और वो लोग कुर्बानी नहीं कर पा रहे थे, उनके पास वो ताकत नहीं थी, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्बानी करते। अगर एक तीसरी बात ये नोट कर लीजिए कि अगर ये चीज ऐसे ही आम होती तो फिर सिर्फ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही क्यों करते, सहाबे किराम भी करते, सहाबा भी करते कि जो है मैं एक अपनी तरफ से कर रहा हूं, एक अपने जो है मरे हुए लोगों की तरफ से कर रहा हूं, वो भी करते बाकायदा। लेकिन और सहाबे किराम तो आप जानते ही हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर अमल को किस तरीके से वो इख्तियार किया। तो कहीं किसी रिवायत में ये नहीं आती है बात कि सहाबे कराम भी जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में या आपके मरने के बाद इस तरह से कुर्बानी करते रहे हों, उन लोगों की तरफ से भी जो मर चुके हैं और जो जिंदा हैं उनको शामिल करके वो कुर्बानी करते रहे हों, ऐसी कोई बात नहीं आती। तो ये है मेरे भाइयों, ये चंद बातें हैं जो इस दलील के इस्तदलाल जो पेश किया गया उससे, दलील लेने का जो अंदाज है इसमें वो सही नहीं है, उसके लिए मैंने आपके सामने ये तीन बातें रखी हैं। और
जब पेश करने पे आते हैं तो और बहुत सारी बातें भी हमारे सामने आ जाती हैं, लेकिन फिलहाल हमने आपके सामने तीन बातें जो है पेश की है। और आप ये भी याद रखिए, मैं वो चीजें बाद में इंशाअल्लाह आखिर में भी पेश करूंगा, बाज जो है ऐसे दलाइल भी, ऐसी बातें भी जो मय्यित की तरफ से कुर्बानी को सही नहीं, जो है जो सही ना होने की दलील बनती है, तो वो आखिर में फिर मैं जिक्र करूंगा इन सब के बाद जो है। लेकिन फिलहाल इस दलील को और इस दलील के से इस्तिदलाल को, यानी जो दलील लेने का तरीका है, उसको हमने आपके सामने पेश किया और ये चीज सही नहीं है वो वाजह किया। अब उसके बाद इनके कुछ और भी दलायल हैं, जो लोग मय्यित की तरफ से कुर्बानी के जवाज के कायल हैं उनके और भी दलायल हैं, इंशाअल्लाह आगे दर्स में वो बातें, उनके दलायल भी और साथ में उन दलायल का तज्जिया भी, एनालाइज भी जो है उसको हम करके आपके सामने पेश करेंगे। अब आज के दर्स का वक्त हो गया है तो हम दर्स को यहीं पर खत्म करेंगे और आपसे रुख्सत चाहेंगे, इंशाअल्लाह फिर आइंदा हफ्ते आपसे इसी दर्स के साथ मजीद जो उनकी तरफ से दलाइल पेश किए जाते हैं उन दलाइल के साथ फिर आपके सामने हाजिरी होगी, आपके सामने हम बात पेश करेंगे। आज का दर्स इसी पर खत्म करते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। नायला का नंबर बढ़िया।